कितनी उम्र इस? 3 महीने। अच्छा। हड्डियाँ गोश्त ज़्यादा शौक नाल खांदा है दूध? जी? अच्छा दूध पींदा है, दूध शौक नाल, ठीक। इवें ही कुत्ता मैं को है और मैं क्या को तोहफे ही दिता आई। हाँ और हुणी वध्या होता। जी जी 3-4 साल उम्र इस 3-4 या 5 साल ही में होती। जी इतना है वह मैं दे छोड़ा आई तो हुण वड्डा है बस। उसकी हाइट ज़्यादा तो नहीं थी, ऊंचाई इंदी ज़्यादा थी सी, ये छोटा है ना। अच्छा थोड़ा तले लाओ जो मैं थोड़ी ना बनेदा पिया ना, जरा बंदा आगदा है तो बस उसकी बड़े ने तो सही थी दे डी खान। अच्छा अच्छा ठीक है इजाज़त है तो कोई जूस बोतल पिला मेहरबानी।